व्यूअर्स, आज मैं आपको दिखाने लगा हूँ मोहसिन साहब का सेटअप। ये भाई जो है हर दफ़ा कुछ ना कुछ चेंजिंग करते रहते हैं, मौसम का बदलाव नहीं देखते। इन्होंने पहले 1 बाय 1 पेज ला के लगाए हुए थे, तो अब इनका सेटअप जो है अपने चेंज करने लगे हैं हम। तो सेटअप जो है ले व्यूअर्स, ये थोड़ी सी सेटिंग हो गई है। ये मेन गेट है। इन्होंने अब ये पिंजरे सेट किए हैं अपने। ये अब 4 खानों वाला लेकर आए हैं पिंजरा। पुराने केज सारे उतार दिए हैं। पहले इनके टोटल इस एरिया में 6 केज लगे हुए थे टोटल। अब ये अगर इस तरीके से दिखाया जाए तो ये टोटल अब 12 केज हो गए। इन्होंने सबसे नीचे मुर्गियां रख दी हैं। ये वाइट का जोड़ा रख दिया इसमें। ये 2 ब्लैक के हैं। ये 2 चूजे रखे हुए हैं। चूजे सो गए हैं। अभी सील है क्या है अभी हमें कोई इंफॉर्मेशन नहीं है इसकी। ये मैंने सारों को एक में करवा दिया है। कॉलोनी में हमेशा जानवर खुश रहते हैं। आप जब भी कुछ शो फूड डालें इनको या कुछ भी डालेंगे आप, तो ये एक साथ एक टोले की शक्ल में उतर जाते हैं खाने के लिए। अभी बाकी के केजों के हमने सारे जो है डब्बियाँ उल्टी करके लगाई हैं, ताकि ये उल्टी जो है डस्ट नहीं जाएगी। अभी खाली रखें हैं। इंशाल्लाह 2 महीने बाद अगस्त के मिड में इनकी सेटिंग करेंगे हम। ये कॉलोनी बनाई हुई थी चिक्स के लिए, वो गेज लगाई हुई है। ये मोहसिन भाई का जो बेटा है बड़ा शोकेस है। मैंने कहा है मैट्रिक क्लियर करोगे तो फिर ही कुछ कर सकेंगे। नाम जाफर है। ये येलो साइड की नोर है। ये दरवाज़ा खोलने में लगा हुआ है। ये जो केज है ये बट साहब के नाम के हैं। बट केज वाला है ये। इसने कॉन्टैक्ट नंबर नहीं लिखा हुआ आगे, तो जिससे भी बनवाए ये उसने ख़ास कहा है कि इसकी एडवर्टाइजमेंट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इनकी अपना कॉन्ट्रैक्ट होता है। ये बल्कि मैं अपने जाफर भाई और क्या नाम है आपका यार? आओ पीछे जाओ थोड़ा सा। ये मोहसिन भाई का बेटा है और एक उनके बड़े भाई का बेटा है। तो अभी इनको मैंने कहा है कि मैट्रिक के बाद आपने बर्ड्स का शौक करना है। और ये मुर्गियों के पीछे पड़े हुए हैं ये। हाँ, मैट्रिक के बाद ही करोगे ना मुर्गियों का शौक। इनको मुर्गियों का शौक बहुत है। ये बैंटन के सिलसिले में फेडे होते हैं ये। तो मैं बिल्कुल नज़दीक से भी बनाकर दिखाता हूँ। ये इन्होंने एक आज मुर्गी मार ली है। ये नहलाते हैं, टब को पानी भर के नहलाते हैं ये। इस तरीके से थोड़ी सी पता नहीं लग पा रहा।
ये सारी बेंटन है। अब इन्होंने इसके चिक्स निकलवाए हैं, देखते हैं निकलते हैं कि नहीं निकलते हैं। जी भाई, ये आपने कब शो शुरू करना है अब? बैटरी के बाद। हाँ, मैट्रिक से पहले